दोस्तों अगर प्रो एंड कॉन्स की बात की जाए, बाइक एक्चुअल में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम जो है लग रही है। मैं अपने इंटरसेप्टर से ही कंपेयर करूं तो भी बहुत अच्छी है। एंड मीटियोर और इसमें जो है ज़्यादा मेजर डिफरेंस जो है नहीं दिख रहा। एंड प्राइस भी जो है आसपास ही है। ग्राउंड क्लियरेंस जो है दोस्तों इसकी 140 mm की है, जो कि थोड़ा बेटर हो जाती है। हालांकि जो मीटियोर सुपर मीटियोर है दोस्तों, उसमें जो है 135 mm की आती है। इसमें सिर्फ 5 mm जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है, बाकी नहीं है। अगर आप देखेंगे तो ये एग्जॉस्ट जो है थोड़ा नीचे की तरफ ज़्यादा आपको दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो इसमें भी आपको सम गार्ड जो है वो कंपलसरी मुझे लगता है कि लगाना पड़ेगा, वरना टच होने के चांसेस थोड़े बहुत होते हैं। सुपर मीटियोर में थोड़ा ज़्यादा डर लगता है, इसमें थोड़ा 5 mm कम कर दिया गया है, जो कि थोड़ा सा बेटर कह सकते हैं इसमें किया गया। एंड ऊपर जो है सीट पे अगर आया जाए तो 795 mm का जो है सीटिंग हाइट मिलता है। ब्रॉड सीट मिल जाती है दोस्तों। वैसे जो इसमें जब लॉन्च की गई थी ये बाइक, तो उसमें सिंगल सीट के साथ दिखाया गया था। एंड इसके साथ में जो है ये ऑप्शन भी जो है आपको मिल रहा है, जिसमें कि आप डबल सीट पे जो है कर सकते हैं। एंड यही टॉप पर जो है इसको निकालने का भी जो है जगह दे रखा है। मैं निकाल के भी आपको दिखाता हूँ। इसको निकालने के लिए आपको जो है जस्ट की इंसर्ट करना है और ऐसे करके जो है आप सीट जो है रिमूव कर सकते हैं। एंड ये बहुत ही ईजी तरीका है सीट निकालने का। एंड ऐसे जो है आप सिंगल राइड जो है वो कर सकते हैं। सीट जो है आप अपनी जो बैग है उसमें ईजी लग सकते हैं, ज़्यादा जगह भी जो है नहीं लेगा। तो लगेज कैरियर तक मिल रहा है आपको। एंड चाहे तो आप ये मेटल पार्ट भी जो है पूरा रिमूव कर सकते हैं, वो भी क्लासिक जैसे ही जो है सिस्टम, जैसा पुरानी क्लासिक आपने देखा ही होगा, जो पुरानी नई क्लासिक में आ रहा है उसी तरह से जो आप इसको रिमूव कर सकते हैं। साइड स्टैंड लगाते वक्त जो है ज़्यादा ये एग्जॉस्ट की तरफ चिपकता है। अगर ज़्यादा बाइक गर्म होगी, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे निशान आप देख ही रहे होंगे 12 पाँव लगने वजह से, ज़्यादा गर्म होगी ये बाइक तो दोस्तों मे भी आपका जूता जो है चिपक सकता है, ठीक है। बट नॉट श्योर, मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया उस चीज़ को। एंड फ्रेम की साइज़ भी अगर आप देखेंगे, नहीं देखिए फ्रेम की साइज़ वाइज भी देखिए, ठीक है। हैवीनेस जो है मेटल में एक्चुअल में देखने को मिल रहा है, ठीक है। वर्किंग मेटल पे जो कोटिंग की गई है, पाउडर कोटिंग की गई है, वो भी बहुत ही अच्छा जो है मुझे इस बार प्रीमियमनेस जो है एक्चुअल में दिखने को लग रहा है। बाकी दोस्तों चार्जिंग पोर्ट जो है यहाँ पर आपको पैनल के नीचे दिया गया है। थोड़ा आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको चार्जिंग पोर्ट जो है यहाँ पे मिल रहा है। ये देखिए, ये चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे दिया गया है। हालांकि इसके बारे में बहुत सारी वीडियो बन रखी है कि चार्जिंग कैसे किया जाएगा, वायरिंग कैसे निकाला जाएगा। तो ये थोड़ा सा लोगों को जो है डाउट रहता है, बिकॉज यहाँ से चार्जिंग का केबल निकालने के लिए अगर आप इसको बंद कर देते हैं तो कोई, मुझे लगता है कि स्पेस नहीं दिख रही है जहाँ से आप केबल्स जो है निकाल सकते हैं। तो जब आप राइड कर रहे होंगे तो मे भी थोड़ा डिफिकल्ट जो है चार्जिंग का आपका जो है रहने वाला है। बाकी दोस्तों रेयर का जो सस्पेंशन है थोड़ा स्टिफ है। राइडिंग के टाइम पे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। थोड़ा सा सस्पेंशन जो है जो इंटरसेप्टर में दिया गया था वो फार बेटर था। बट इसमें जो है आपको सिर्फ स्प्रिंग एंड हाइड्रोलिक ही मिल रहा है, नाइट ब्रेक्स नहीं मिल रहा है। एंड उतना आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, बट थोड़ा आपको स्टिफनेस जो है वो देखने को मिलेगी। एंड अब आई नो बहुत सारे लोग इसकी बाइक की माइलेज पूछेंगे दोस्तों, तो माइलेज जो है कंपनी जो बता रही है वो 22 kmpl कैसे बता रही है, बट एक्चुअल में इसका 20 के आसपास जो है माइलेज आ रहा है। सिटी में आपको 19-20 के आसपास जो है माइलेज दे देगी। एंड हाईवे पर अगर आप जा रहे हैं तो 23 तक भी जो है माइलेज दे रही है, तो जो कि सही है 60cc इंजन के हिसाब से बात की जाए। मगर मेरी इंटरसेप्टर अगर बात की जाए तो 26 तक की जो माइलेज जो है मेरे को देती है, अगर मैं हाईवे और सिटी मिक्स चला रहा हूँ। एंड हाईवे पे और भी बेहतर जो है मैंने माइलेज इसमें से निकाली हुई है। बाकी दोस्तों कॉन्स में अगर बात की जाए और, तो इसमें मुझे टैंक साइज थोड़ा छोटा लग रहा है। टैंक साइज थोड़ा सा और बड़ा करना था। 13.8 लीटर जो है, जिसमें कि आप 12-12.5 लीटर ही फिल करते हैं, फुल टैंक नहीं करना होता है। वो थोड़ा सा कई बार ना रेंज जो है वो कम दे देता है। तो मुझे लगता है ये कम से कम 15 लीटर से ऊपर जो है टैंक देते, थोड़ा रेंज इंक्रीज हो जाती। एंड यही बात जब मैं लद्दाख वद्दाख करते ना, तो लद्दाख में कई जगह पेट्रोल पंप नहीं मिल रहे। ठंडी के बाद में आपको मालूम है कि पेट्रोल पंप जो है नहीं मिल रहे, तो डायरेक्ट आपको लेह में जाके फिल कराना होता है। तो वहाँ पे ये रेंज ना थोड़ा प्रॉब्लम करती है, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा फ्यूल जो है कैरी करना पड़ता है। बाकी दोस्तों अलॉय व्हील में बहुत ही अच्छी बाइक जो है लग रही है मुझे। एक्चुअल में प्रीमियमनेस लगा है। ये बार प्रीमियम वर्ड यूज़ कर रहा हूँ बिकॉज एक्चुअल में वो देखने को मिल रहा है। जिसने भी लाइवली देखी है वो इसको थम्स अप बोलेगा। फोटोज़ में उतना जस्टिफिकेशन नहीं मिल रहा है। सिंगल सीट में बाइक और अच्छी लग रही है। जब इसमें डबल सीट लगा रहे हैं दोस्तों, थोड़ा सा लुक डिफरेंट लग रहा है। रेयर सीट का थोड़ा एस्थेटिकली उतना मैच नहीं कर रहा है, क्योंकि कंपनी ने मुझे लगता है एज ए एसरीज जो है उसको बनाया गया है, इसीलिए सिंगल सीट में ही ज़्यादा जो है ध्यान दिया गया है। एक बॉबर टाइप का बॉब जॉब जो है इसमें जो है किया गया है, वर्किंग की गई है। कस्टम की तरह ही जो है इसको रॉयल एनफील्ड जो है सेल कर रही है।